أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصهره ووصيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام حق الولد على الوالد أن يحسن اسمه وأن يؤدبه وأن يعلمه القرآن صلوات على محمد وعلى محمد جناب امیر علیہ السلام نے ہر طبقے کے لیے ایک رہنمائی فرمائی ہے کہ وہ کس طرح سے زندگی بسر کرے اور دوسرے طبقے کے ہمارے اوپر کون سے حقوق ہیں ان کو کس طرح سے ادا کیا جائے ہر طبقہ اگر اپنی اپنی ذمہ داریاں نبھانے لگے اور یہ سوچنے لگے کہ دوسروں کا مجھ پہ حق کیا ہے تو زندگی آسان بھی ہو جائے گی زحمتیں کم بھی ہو جائیں گی اور جو ایک اضطراب دنیا میں پایا جاتا ہے وہ ختم ہوتا نظر آئے گا لیکن آج مغربی دنیا نے سب کو حقوق تو سمجھا دیے ہیں جسے کہا جاتا ہے رائٹس کی پوری جو بحث ہے کہ ہمارے حقوق کیا ہر انسان اپنا حق مانگے اسلام کہتا ہے حق بعد میں مانگنا پہلے ذمہ داری ادا کرو جب میں نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی تو پھر مجھے حق مانگنے کا دعویٰ کرنا چاہیے پھر مجھے حق ہے کہ میں اپنا حق مانگوں لیکن اگر میں نے ذمہ داری پوری نہیں کی تو پھر مجھے حق نہیں کہ میں دوسروں سے توقع رکھوں کہ وہ میرے حقوق کو ادا کریں آرام آرام سے بولتا رہوں گا آواز میرا جتنا ساتھ دے رہی ہے جس پیارے انداز سے آپ لوگ سن رہے ہیں عزیزان گرامی ہر انسان یہ سوچے حتیٰ یہاں تک کہ چوتھے امام علیہ السلام کا ایک پورا ایک کتابچہ ہے جس کا نام ہے رسالۃ الحقوق کس کس کے ہم پہ کیا کیا حق ہیں حقوق کی اسلام نے بھی بحث کی ہے لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ یہ مت کہو کہ میرا کس کس پہ کیا حق ہے یہ سوچو مجھ پہ کس کس کا کون سا حق ہے اگر میں حق ادا کر دوں تو پھر مجھے پورا اختیار ہے کہ میں دوسروں سے اپنے حقوق مانگوں آئیے ذرا والدین کے حقوق ہمیشہ پڑھے جاتے ہیں میں نے آج انتخاب کیا ہے کہ اولاد کے حقوق کیا ہیں مولا کی زبانی ہم اپنی اپنی اولاد کا حق ادا کریں خصوصاً میں نوجوان بہت زیادہ دیکھ رہا ہوں
जब भी इंसान की औलाद हो उसका हक अदा करें, और वालिदैन का हक सबसे ज्यादा हमारे गर्दनों पे है। मौला फरमाते हैं अल्लाह के बाद, रसूल खुदा के बाद, इमाम वक्त के बाद जो सबसे ज्यादा हक हमारी गर्दनों पे है वो हमारे माँ बाप का है, वो हमारे वालिदैन का है। तो इसलिए कोई कोताही ना करे, कोई नौजवान, कोई बच्चा, यहां तक कि ऊंची आवाज से बात नहीं करना चाहिए वालिदैन से। ये सिर्फ सुनने की बातें नहीं है, ये अमल करने की बात है। सात तबकात का रोज़े क़यामत कोई हिसाब किताब नहीं है, बगैर हिसाब किताब के जहन्नम में है। उनमें से एक हुकूक वालिदैन, जिसको वालिदैन आग कर दें कि मैं इसको अब नहीं मानता, तो वालिदैन गिरामी वो भी हुकूक हैं। सख्त जुमले हैं उससे मुताल्लिक़, कुरान में भी, पैगंबर इस्लाम की हदीस में भी, आइम्मा के फरमान में भी। लेकिन आइए जरा मैं आज वो हक पेश करना चाहता हूँ जो मौला ने नहजुल बलागा में, क्योंकि मौजू मुझे बानियाने मजारिस ने नहजुल बलागा दिया है, कि मौला ने माँ बाप को क्या कहा है कि औलाद से मुतालिक उनके क्या क्या हक। मौला फरमाते हैं हर औलाद का, हर बच्चे का माँ बाप पे कुछ हक होता है। बच्चा इतना छोटा लाशऊर, और जिसके पास अभी शऊर नहीं आया, अक्ल नहीं है, समझ नहीं है, तो वो अपना हक मांग नहीं सकता। मौला फरमाते हैं उनका हक अदा करो, क्योंकि वो अभी समझ नहीं रखते, जब बड़े होंगे समझेंगे। तो मौला फरमाते हैं हर बच्चे का माँ बाप पे पहला हक ये है कि माँ बाप अपने बच्चे का नाम बहुत प्यारा रखें, नाम बहुत प्यारा रखें, और सबसे ज्यादा प्यारे नाम अहले बैत अलैहिस्सलाम के नाम, मोहम्मद मोहम्मद वाजिब है अजान के नाम, सबसे ज्यादा प्यारे नाम अहले बैत के नाम है। कभी ये ना सोचें कि मैं अपने बच्चे का नाम अगर दोबारा रख दूंगा मोहम्मद या अली या हसन या हुसैन, तो बहुत कॉमन नेम है, बहुत आम है ये नाम, हर दूसरे बच्चे का नाम है मोहम्मद, हर दूसरे बच्चे का नाम है अली। अज़ीज़ाने गिरामी, जब जनाबे अब्दुल मुत्तलिब अपने पोते का नाम मोहम्मद रख रहे थे ना, तो लोग कह रहे थे आज तक ये नाम रखा ही नहीं गया, महमूद रखा गया है, हामिद रखा गया है, मोहम्मद तो नाम रखा ही नहीं गया, ये आपने कैसा नाम रख दिया। तो जनाबे अब्दुल मुत्तलिब ने कहा था मैं इस बच्चे की पेशानी पे आसार देख रहा हूं कि कायनात में जो नाम मैंने इस बच्चे का रखा है सबसे ज्यादा रखा जाने वाला नाम ही यही नाम होगा। अज़ान के नामी, जनाब खत्मी मरतबत से पहले किसी का नाम मोहम्मद नहीं था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जनाब अमीर से पहले किसी का नाम अली नहीं था, बाकी नाम रखे गए। अलबत्ता अगर हम जाहिरी दुनिया की बात ना करें और खिलकत की बात करें, तो ये सबसे पहले जो अहले बैत के नाम हैं तो सबसे पहले यही नाम रखे गए हैं। लेकिन हम दुनिया की बात कर रहे हैं, इस दुनिया में भी, इस दुनिया में भी जब अहले बैत अलैहिस्सलाम आए हैं, तो ये दो नाम जो 14 मासूमीन में पहले दो के नाम है, ये किसी का नाम नहीं था। तो पैगंबर इस्लाम के दादा ने कहा था कि सबसे ज्यादा दुनिया में रखा जाने वाला नाम ये नाम होगा। और फिर एक और बात कही, कहा याद रखो मोहम्मद का नाम होता माना ये होता है कि बहुत ज्यादा जिसकी तारीफ की जाए, का दुनिया का कोई ऐसा खित्ता नहीं होगा जहां मेरे इस पोते का नाम नहीं होगा। अज़ीज़ाने गिरामी, लोग बहसे करते हैं कि रसूल खुदा के पास इल्म गैब था या नहीं था, उनके दादा वो बातें बता रहे हैं। अज़ीज़ाने गिरामी, जनाबे खत्म मर्तबत के दादा ने इस प्यारे अंदाज से नाम रखा, और जनाबे अब्दुल अबू तालिब ने खुद जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम का नाम रखा कि जब अशआर नाजिल हुए जनाबे जिब्राइल की तरफ से, उश्तुक्का मिन अलीन, कि इस बच्चे का नाम अली रखना जिसको अली से मुश्तक किया गया, इस बच्चे का नाम अली रखना। अज़ीज़ाने गिरामी, सबने अपने नाम रखे थे, माँ ने हैदर रखा था, किसी ने जैद रखा था, किसी ने असद रखा था, सबने जितने भी नाम रखे थे सबके माना शेर के थे। जिम्मेदारी से पेश कर रहा हूं, जितने नाम रखे थे ना सबके माना शेर के थे। अब शेर की मुख्तलिफ हालतें हैं अरबी जबान में, और हर हालत का एक नाम है। अब मुझे तफसील में नहीं जाना, इशारा करके आगे बढ़ूंगा। अज़ीज़ाने गिरामी, दौड़ते हुए शेर को अरबी में हारिस कहते हैं,
और जो शेर चीड़ फाड़ कर रहा हो ना अपने शिकार को, एक मरतबा दांत से लेके चीड़ देता है, उसे ज़िरगाम कहते हैं। और जो शेर गुर्रा रहा हो उसे ज़ैगम कहते हैं, जो हिफाजत कर रहा हो हारिस कहते हैं, और वो शेर जो अंगड़ाई ले रहा हो उसे अब्बास कहते हैं। और हमला करते हुए शेर को हैदर कहते हैं। और फरमाए जाने के राह में तो बहुत प्यारे नाम रखे गए, लेकिन जब एक मर्तबा इशारा हुआ खुदा की तरफ से कि नाम अली रखा जाए तो बस फिर अली कहा गया। तो मौला फरमाते हैं अपने बच्चों का पहला हक अदा करना नाम, बहुत प्यारे नाम रखना। आज जाने के रामी एक बात कहता चलो, सिर्फ इशारातन कह रहा हूं और आगे बढ़ जाऊंगा। यह अजीब बात है कि जितने भी दुश्मनान अहले बैत थे ना सिर्फ उनके किरदार अच्छे नहीं थे, उनके नाम भी अच्छे नहीं थे। तो लेकिन अहले बैत अलैहिस्सलाम के जितने नाम बुलंद हैं उतने किरदार बुलंद हैं। तो मौला फरमाते हैं पहला हक औलाद का यह है कि नाम बहुत प्यारा रखना। बच्चा समझ नहीं रखता, उसे जो नाम दे दोगे वही रह जाएगा। जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक बच्चा था, पैदाइशी यतीम था, तो उसकी मां ने उसका नाम रख दिया माथद्दैन, कर्जा मर गया। मौला ने कहा तूने ये नाम क्यों रखा? कहा कि मेरे शौहर के तीन दोस्त से तिजारत पे साथ गए, उस सफर में मेरा शौहर इंतकाल कर गया, वो वापस आए और उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हारे शौहर ने वसीयत की थी अपने बच्चे का नाम रख देना माथद्दैन, कर्जा मर गया। मौला ने कहा जरा अपने शौहर के उन तीन दोस्तों की निशानदेही कर दे, जरा नाम बता दे। मौला ने तीनों को बुलाया, कहा जरा तीनों को बांध दो, मैं तीनों से सवालात करूंगा। अपने साथ मौला ने एक दस्ता लिया, कहा जैसे ही मैं सवाल करूं ना तो तुम लोग कहना अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, शोर मचाना बहुत ज्यादा। कहा अच्छा मौला जैसा आपका हुक्म। मौला ने कुछ सवाल किया, मौला ने कहा अच्छा बताओ सफर में क्या हुआ था? अभी वो बोला ही नहीं था ये शोर मचाने लगे अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मौला ने कहा रुक जाओ दूसरे के पास चलते हैं। कहा क्या हुआ था? कहा जो उसने बताया सब झूठ है, कातिल वही है। उसने कुछ नहीं कहा था। मौला ने कहा देखो मैं इल्जाम नहीं लगाऊंगा, इन्हीं से कहलवाऊंगा। नफ्सियात को समझते थे मुजरिम की। जब एक मरतबा तीनों ने करार कर लिया, मौला ने कहा इससे पहले कि तुम्हारा किसास करूं उस मरहूम का हक अदा करो उसके यतीम बेटे को। जब पैसे वापस मिले मौला ने कहा इसका नाम बदल दे, इन्होंने झूठ बोला था कि कर्जा मारा गया। याद रखो कर्जा जिंदा है जब तक कि तुम्हारे मौला का नाम अली है। तवज्जो समझ में कि मेरे साथ अज़ीज़ाने किरामी अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मौला का हुक्म है सोच समझ के नाम रखना। अगर खुद शऊर ना हो तो किसी ऐसे से पूछ लेना जो नामों का तुम्हें अच्छा होना बता सके समझा सके। का नाम बच्चों के बहुत प्यारे रखना। आजकल एक अजीब गरीब वबा चल रही है, सब लोग आते हैं कहते हैं मौलाना नाम ऐसा बताएं जो किसी का ना हो। अजीब गरीब यानी क्या बताएं आपको? अब बहुत से लोग कहते हैं बिल्कुल यूनिक हो, मुनफरिद नाम हो, किसी का ना हो। मेरे एक दोस्त हैं मौलाना, बुजुर्ग हैं, बहुत बुजुर्ग हैं, वो बैठे हुए थे, किसी ने कहा मौलाना कोई ऐसा नाम बताएं जो किसी का नाम ना हो, तो उन्होंने कहा रख लो बेटे का नाम सड़क। जब इसी किस्म का सोचोगे कि किसी का नाम ना हो, अजदाने के नामी अगर आम होने पे तवज्जो कीजिएगा, जिस जुमले के लिए मैंने सारी रहमत की है, अगर नाम के आम होने पे ताज्जुब होता अहले बैत अलैहिस्सलाम को तो सैयद शहदा अपने हर बेटे का नाम अली ना रखते। जब कहा ना यजीद मलून ने कि ये सारी मस्तूरात हैं ये एक मर्द कौन है, तो मौला ने कहा अना अली इब्नुल हुसैन, मैं हुसैन का बेटा अली हूं। कब मुझे किसी ने कहा था करबला में मारा गया? कहा कि वो मेरा भाई था अली अल अकबर। कहा ये सारे मर्दों के सर हैं, ये छोटा सा सर किसका? कहा हाजा अली अल असगर, ये हुसैन का छोटा बेटा अली असगर है।
तो एक मतलब यजीद मालून ने कहा, उस पलीत ने कहा कि तुम्हारे बाबा को और कोई नाम नहीं मिला था, हर बेटे का नाम अली रख दिया। कहा मेरे बाबा कहते थे अगर मेरे 100 बेटे होते मैं हर बेटे का नाम अली रखता। तवज्जो है दिलाने गिरामी, अहले बैत अलैहिस्सलाम में दो नाम आपको हर जगह नजर आएंगे, एक मोहम्मद और दूसरा अली। हर इमाम ने अपने बच्चे का नाम जरूर रखा अहले बैत के नाम पे। अजदाने गिरामी, अगर किसी भी इमाम की एक बेटी थी तो उन्होंने फातिमा नाम जरूर रखा, बच्चियों का नाम फातिमा। हर इमाम ने अपनी बेटी का नाम, एक बेटी का नाम फातिमा जरूर रखा। सिलसिला है, एक हदीस है जनाबे फातिमा मासूमा कुम से, जनाबे सैयदा से रिवायत करती हैं, सारी बीबियों सिलसिला सनद में फातिमा है। वो कहती हैं मैं अपनी फुप्पी फातिमा से, वो अपनी फुप्पी फातिमा से, सिर्फ एक जनाबे जैनब का नाम आया। जब छठे इमाम से किसी ने कहा ना मौला मेरे यहां बेटी पैदा हुई है, मौला ने कहा बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है, मौला ने उसको तबरीक कही। उसके फौरन बाद कहा तूने नाम क्या रखा अपनी बेटी का? कहा मौला मैंने अपनी बेटी का नाम फातिमा रखा। जैसे कहा ना फातिमा रखा तो छोटे इमाम जारो कतार रोने लगे। कहा मौला मैं तो सोच रहा था आप खुश होंगे, मैंने आपकी जद्दा जनाबे सैयदा के नाम पे अपनी बेटी का नाम रखा। कहा खुश बहुत हूं, लेकिन जैसे तूने कहा ना फातिमा तो सारे मसायब मेरे जहन में आने लगे, इसलिए रो रहा था। कहा अब एक मेरी वसीयत सुन ले। सुनेंगे जिन जिन की बेटियों के नाम फातिमा है, वसीयत सुनना चाहेंगे मौला की? मौला फरमाते हैं सुन, जिस बेटी का नाम फातिमा रखा है ना, अब खबरदार कभी उसे गाली ना देना। कहा कभी उसे गाली मत देना क्योंकि तूने उसका नाम फातिमा रख दिया। कहा सुन, जब तू अपने बच्चों के लिए तोहफा लेके आएगा ना तो सबसे पहले तोहफा उस बच्ची को देना जिसका नाम फातिमा हो। फिर मौला ने कहा अगर तेरे पास पैसे ना हो तोहफा लाने के बच्चों के लिए, जब भी घर में वापस जाना तो एक तोहफा जरूर खरीदना और वो उस बच्ची को देना जिसका नाम फातिमा रख दिया। अल्लाह अकबर, कितनी मोहब्बत का इजहार फरमा रहे मौला। तो जाने के दामी नाम अहले बैत फरमाते हैं नाम बहुत प्यारे रखो, अपने बच्चों के नाम इतने खूबसूरत रखो कि अहले बैत सुने तो खुश हो। मौला फरमाते हैं पहला हक एक बच्चे का मां और बाप पर यह है कि नाम प्यारा जरूर रखे। अंबिया के नाम, खुद अल्लाह सुबहानहू व तआला के नाम, ये तमाम अल्लाह के नाम रखे जा सकते हैं, सिर्फ अल्लाह रहमान और रब ये नाम या इलाह ये नहीं रखे जा सकते, बाकी सारे अल्लाह के नाम। बच्चे का नाम रख सकते हैं रहीम, अब्दुल रहीम भी रख सकते हैं रहीम भी, शकूर भी रख सकते हैं अब्दुल शकूर भी, करीम भी रख सकते हैं अब्दुल करीम भी। तवज्जो है मुझमें की अल्लाह के नाम है, रसूल खुदा के नाम है, अली मुर्तजा के नाम है, अहले बैत के नाम है। कहा ये जितने नाम हैं सब बहुत प्यारे नाम हैं। कहा इन सब नामों को रखना। तवज्जो है मुझमें की मेरे साथ, नाम बहुत प्यारा रखना। दूसरा वाला फरमाते हैं अपने बच्चों को अदब जरूर सिखाना, अखलाक आदाब बहुत प्यारे होने चाहिए। कहा अहले बैत अलैहिस्सलाम के मानने वाले अपने बच्चों को अदब जरूर सिखाएंगे। कहा जहां पे भी हमारा मानने वाला जाए, अगर बच्चा होगा, अगर कोई पूछे किसके मानने वाले होगा अहले बैत का, तो उसका अखलाक उसका अदब ये लोगों को बताएं ये अहले बैत का मानने वाला। तवज्जो है ना मजमे की मेरे साथ। जाने के नाबी मौला के फरमान को सुनना समझना हम सब पे लाजिम है। कभी कोई ये ना कहे कि मौला के किसी फरमान का, मौला खुद फरमाते हैं हमारे फरमान का इनकार ना करना। अगर समझ में ना आए तो ये कह देना मुझे समझ में नहीं आता, लेकिन इनकार मत करना। का इनकार करने से हमारे फरमान का इनकार करने के आसार बहुत बुरे हैं, इसलिए कभी हमारे फरमान का इनकार ना करना, हमारी हदीस का इनकार ना करना। यह हदीस नहीं हो सकती, यह हदीस मैं नहीं मानता माजल्ला, कभी ना कहना, कहिए बहुत बड़ा गुनाह। मौला फरमाते हैं दूसरा अखलाक आदाब, जहां जाएं बच्चे आदाब से पेश आए, अखलाक से पेश आए। वाक्य सुना होगा, मुझे इशारा करके आगे बढ़ना है, सबकी तवज्जो है मेरे साथ, खुसूसन बच्चों की खातिर ये पेश कर रहा हूं वाक्य, कि जब मशहूर मारूफ वाक्य है, शायद सब बच्चे भी जानते होंगे, इशारा करके आगे बढ़ूंगा, पूरा तफसील से वाक्य नहीं सुनाऊंगा, कि जब दोनों इमाम हसन हुसैन ने देखा ना एक बुजुर्ग आदमी को, वजू सही नहीं जानते थे,
तो दोनों इमाम हसन ने कहा इमाम हुसैन से कि भैया आओ जरा इसके वजू की तस्हीह कर देते हैं, इसका वजू सही नहीं है। इमाम हसन ने मुश्तबा ने कहा अय्यो शेख, ये नहीं कहा माज़ अल्लाह के जाहिल या बूढ़े, तौहीन नहीं की कि आप जानते कुछ नहीं है, बड़े अदब के साथ कहा अय्यो शेख, ए बुजुर्ग मैं कहता हूं मेरा वजू सही है, मेरा भाई कहता है उनका वजू सही है, आप दोनों का वजू देख के बताएं किसका वजू सही है। देखिए ये नहीं कहा मैं कहता हूं मेरे भाई का वजू गलत है, वो कहता है मेरा वजू गलत है, आप बताएं किसका वजू गलत है, अगर ये कहते तो झूठ होता और मासूम झूठ नहीं बोलते। भाई वजू तो गलत था ही नहीं किसी का, अगर मासूम का माजा वजू गलत हो तो फिर किसका वजू सही होगा। मासूम थे, जानते हैं कि उनका भी वजू सही है, मामा हुसैन का भी मेरा भी सही है, लेकिन उसकी तस्हीह करना मकसूद था, तो यह नहीं कहा कि गलत है, कहा मैं कहता हूं मेरा वजू सही है, मेरा भाई कहता है उसका वजू सही है, दोनों का वजू देख के बताइए किसका वजू सही है। अब बेहतरीन वजू बजा लाए इमाम हसन ने मुश्तबा, बिल्कुल सही। फिर उसके बाद अपने भाई से कहा कि भैया जरा आप वजू करके दिखाएं, इमाम हुसैन ने बेहतरीन वजू किया, अब कहा बताइए हम दोनों में से किसका वजू सही है, तो फौरन वो बुजुर्ग बोले कहा कि दोनों शहजादों आपका दोनों का वजू सही है, वजू तो मेरा गलत है। और फरमाते जाने की रामी तवज्जो है ना देने की रामी कि इस प्यारे अंदाज से मौला फरमाते हैं कि अदब इतना बुलंद हो, अखलाक इतना बुलंद हो कि हर इंसान देख के माने कि ये अहले बैत का मानने वाला है। यहां तक कि जब जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम से कुछ जसारत भी करता था तो मौला ने कहा तू जानता नहीं मैं अपना तारुफ करवा दूं, फिर भी जसारत करे तो फिर मलऊन है जो इमाम अलैहिस्सलाम को पहचानते हुए जसारत करे। अहले बैत अलैहिस्सलाम ने अदब पर बहुत अदा ताकीद की है। और तीसरा हक क्या है औलाद का, तीसरा हक भी सुनना चाहेंगे जिदाने के नाम। मौला फरमाते हैं युअल्लिमहुल कुरान, औलाद का तीसरा हक यह है कि उसे कुरान पढ़ना जरूर सिखाओ। जिदाने के नामी चाहे इंसान बूढ़ा हो जाए कुरान जरूर पढ़ना सीखे। मौला फरमाते हैं कि रसूल खुदा एक जगह से गुजर रहे थे और जब गुजरने लगे तो अपने सारे सहाबा से कहा रुक जाओ ये बच्चा बिस्मिल्ला पढ़ना सीख रहा है। बच्चा बहुत छोटा था, ताजा ताजा कलाम करना सीख रहा था, तोतला था, बोलना नहीं जानता था। पैगंबर ने कहा रुक जाओ, सारे सहाबा से कहा रुक जाओ ये बच्चा भी बिस्मिल्ला पढ़ना सीख रहा है, कुरान पढ़ना सीख रहा है। तो वो उस्ताद बार बार दोहरा रहा था कहो बेटा कहो बिस्मिल्ला, बच्चे से कहा नहीं जा रहा था कहो बेटा कहो बिस्मिल्ला, जैसे मुकम्मल किया ना बिस्मिल्ला रहमान रहीम। पैगंबर ने कहा अब तक इस बच्चे का बाप अजाब में था, आज अल्लाह ने अजाब से खारिज कर दिया। कहीं यार रसूल खुदा कौन है, कह एक सहाबी का बेटा था वो बहुत गुनहगार थे, जब ये बच्चा बहुत छोटा था उनका इंतकाल हो रहा था, बीवी से कहा कि जब मैं दुनिया से चला जाऊं ना जब हमारा बच्चा बोलना सीखे तो सबसे पहले उसे बिस्मिल्लाह पढ़ना सिखाना। मैंने हबीबे खुदा से सुना है कि जब बच्चा पहला कलमा अदा करे और अल्लाह के नाम को अदा करे तो अल्लाह माँ बाप के सारे गुनाह माफ कर देता। क्या अब तक इसका बाप अजाब में था क्योंकि बहुत गुनहगार था, था मुसलमान लेकिन बहुत गुनाहगार था। कहा जैसे इस बच्चे ने बिस्मिल्लाह पढ़ी अल्लाह ने फरिश्तों से कहा कि इसके बाप को अजाब से निकाल के जन्नत में डाल दो। फरिश्तों ने कहा परवरदिगार बड़ा गुनाहगार है। कहा इसका यतीम बच्चा फर्श पे बैठ के मुझे रहमान और रहीम कहे, कहा मेरी रहमत को जलाल आता है कि इसके बाप पे अजाब नाजिल करो। इतना मासूम छोटा सा बच्चा, जिदाने के रामी अहले बैत फरमाते हैं कि अपने बच्चों को कुरान पढ़ना जरूर सिखाओ। मौला का फरमान है नहज वाला अय्यु अल्लमहुल कुरान, अपनी औलाद को कुरान पढ़ना जरूर सिखाओ। कभी ऐसा ना हो कि कोई बच्चा कुरान पढ़ने से महरूम रह जाए, और अगर बड़ा हो जाए सीख ले तो मां बाप को कोई सवाब मिलेगा अगर खुद सीखे। तवज्जो कीजिएगा जनाब ग्रामी,
अगर एक बच्चा जवान हो जाए, माँ बाप दुनिया से जा चुके हैं, कुरान पढ़ना सीख ले, पैगंबर फरमाते हैं अल्लाह इतना रहमान और रहीम है कि वो बच्चा जो अब बच्चा नहीं रहा, बड़ा हो गया या बूढ़ा हो गया, और वो कुरान पढ़े तो अल्लाह उसके मां बाप के अजाब में कमी कर देता है। वलो काना काफिरैन, चाहे वो काफिर ही क्यों ना हो। अल्लाह अकबर। वलो काना काफिरैन, कब वो काफिर ही क्यों ना हो, अजाब में कमी आ जाएगी। हबीब खुदा फरमाते हैं अजाब में कमी आ जाएगी अगर बच्चा जवान होकर भी कुरान पढ़ना सीख ले। मौला फरमाते हैं अपनी औलाद को ये तीन आदाब जरूर देना। फिर मौला कुछ और आदाब सिखाते हैं, मैं वो आदाब पेश करना चाह रहा हूं आज जो मौला ने फरमाया कि सारे आदाब मुआशरे में राज होने चाहिए। अगर सुनना पसंद करेंगे तो जाने के लिए मौला फरमाते हैं और क्या चीज है जो औलाद का हक है, आदाब हैं जो औलाद को जरूर सीखने चाहिए और मां बाप को जरूर सिखाने चाहिए। मौला फरमाते हैं एक और चीज है, अपने बच्चों को हलाल कमाना और हलाल खाना सिखाओ। पता नहीं जुमला इसको कोई इदराक कर पाएगा कि नहीं। मौला फरमाते हैं हलाल कमाना और हलाल खाना। एक हदीस में है यहां तक कि शहद की मक्खी से एक जरूर चीज सीखो, कहा जहां भी जाती है हलाल रिज्क खाती है, हलाल पैदा करती है। शहद हलाल है, कहा हलाल रस भी कमाओ और हलाल खाना सिखाओ, पाक चीज खाएं। कहा कभी भी हराम की तरफ तरगीब ना जाए, खुद ब खुद हाथ रुकने लगे, हराम कभी ना खाएं। कहा रोजे कयामत सबसे ज्यादा, नहजो बयान का मौला का फरमान है, कहा रोजे कयामत सबसे ज्यादा हसरत किसे होगी, पूरा मजमा तवज्जो से सुने। मौला फरमाते हैं रोजे कयामत सबसे ज्यादा हसरत करने वाला वो शख्स होगा जिसने पैसा हराम से कमाया होगा और औलाद को दे जाएगा और वो औलाद उस हराम पैसे को हलाल जगह पे खर्च करेंगे, कब वो हसरत करेगा कि इस हराम के कमाने का मुझे अजाब मिला और मीरास में हासिल करने के बाद हलाल जगह खर्च करने पे सारा सवाब इन बच्चों को मिला। पैसा मेरा था, अजाब मेरा, मीरास इनकी, सवाब इनका। पता नहीं तवज्जो है या नहीं। मौला फरमाते हैं सबसे ज्यादा हसरत करने वाला रोजे कयामत, सबसे ज्यादा मौला से ज्यादा जो कसीमुल जन्नत व नार हो, कौन समझ सकता है किसे सबसे ज्यादा हसरत होगी। मौला फरमाते सबसे ज्यादा हसरत करने वाला वो बाप होगा जो हराम कमा के औलाद को दे जाएगा और वो हलाल जगह खर्च कर देंगे, कमाया उसने होगा, सवाब बच्चों का होगा। बहुत बड़ा जुमला मौला का, जितना ज्यादा गौर करेंगे उतना ज्यादा मौला के अजमत का अंदाजा होगा। मौला कितनी बारीकी से आपने फरमाया। अज़ीज़ाने किरामी, ये औलाद अल्लाह की अमानत है। अगर कोई दुनिया में अमानत रखवा जाए आपके पास, खयानत करेंगे? नहीं। चौथे इमाम फरमाते हैं कि अगर मेरे बाबा का कातिल मेरे पास अमानत रखवा जाए तो मैं उसमें भी खयानत नहीं करूंगा, जबकि जानता हूं कि ये जहन्नमी है, वाजिबुल कत्ल है, लेकिन क्योंकि वो अमानत दे गया मैं खयानत नहीं करूंगा। क्या अमानत में खयानत ना करना। फिर मौला फरमाते हैं औलाद अल्लाह की अमानत है, खयानत ना करना, वो तरबियत करना जैसा अल्लाह चाहता है। कभी भी बुरी आदत ना दो, आदाब अच्छे देना। पता नहीं अब तक कितने लोग मेरे साथ अभी तक हैं। अज़ाने किरामी, मैं नहजुल बलागा से मौला का खुतबा पेश कर रहा हूं। मैं पूरी कोशिश करूंगा जैसा मौला चाहते हैं पैगाम पहुंचे उनके शियों को, वो पैगाम पहुंचाऊं। मुझे इस बात की परवाह नहीं है, जब मैं मिंबर पे आता हूं ना तो ये मिंबर मेरा नहीं है, ये उनकी अमानत है। अगर यहां आके खयानत करूं तो उनसे खयानत है।
इसलिए मैं खयानत नहीं करना चाहता, कोई ऐसा काम नहीं करना चाहता कि इस मेंबर से खयानत। अज़ीज़ाने गिरामी, कौन है अहले बैत अलैहिम सलाम, उनकी अज़मतें बहुत ज्यादा। मौला फरमाते हैं अदब ऐसा सिखाओ, क्या है शरायत आदाब की, अखलाक की। मौला कहते हैं सबसे मोमिन के लिए सबसे बड़ा गुनाह झूठ है। क्या ये झूठ मां बाप औलाद को सिखाते हैं? मैं सादा से एक मिसाल दूंगा, जब आप नया नया तैयारी कर रहे थे ना बच्चे को झूठ सिखाने की, बच्चे ने टेलीफोन उठाया कहा जरा कह दो मैं नहीं हूं, तो बच्चा कहता है बाबा कह रहे हैं वो घर पे नहीं है। क्यों? बच्चा पाक है, उसे अभी गुनाह करना नहीं आता, उसे झूठ बोलना नहीं आता। झूठ बोलना मत सिखाएं, उस बच्चे से मत कहें गुनाह करना चाहते हैं खुद कीजिए ताकि अजाब खुद देखें। बच्चे की गलत तरबियत ना करें ताकि वो गुनाह का अजाब ना ले। पता नहीं जुमला सख्त है, कितने लोगों से बर्दाश्त हो रहा है। अल्लाह के दामी मौला फरमाते हैं आदाब ऐसे दो जहां तुम्हारे बच्चे जाएं कहें खुदा रहमत करे इसके मां बाप पे कितनी अच्छी तरबियत की है, तो कितने अच्छे मां बाप थे, कैसा बाअदब बनाया औलाद को। मौला का मानने वाला, मौला का चाहने वाला अपने बच्चों को अच्छी तरबियत देगा, अखलाक बहुत अच्छा होगा। मौला फरमाते हैं सबसे बड़ी जाहिरी चीज कौन सी होनी चाहिए मोमिन के पास, सुनना चाहेंगे दिलाने के नाम? जाहिर, देखने में क्या होना चाहिए? अच्छा लिबास हो, कीमती लिबास हो, सर पे कोई ताज हो, सोने की अंगूठी हो, कीमती घड़ी हो, नहीं इनमें से कोई चीज मौला को पसंद नहीं। मौला फरमाते हैं अगर जाहिर में कोई देखे तो तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहट हो, का मुस्कुरा के पेश आना, का सबसे बड़ा किसी को हदिया देना चाहते हो तो खुश अखलाकी का सबसे बड़ा हदिया मुस्कुराहट है। पता नहीं जुमला पहुंचा पाया हूं या नहीं। मौला फरमाते हैं मौला के जो दुश्मन थे वो सबसे बड़ा एतराज जो मौला पे करते थे, कहते थे याली क्या बात है आप हमेशा मुस्कुराते रहते हैं, मैदान जंग में सब भाग भी रहे तब भी आप मुस्कुरा रहे हैं। मौला ने कहा नहीं, अलामत यही है मोमिन की, हमेशा मुस्कुरा के पेश आएगा, ये अमीरुल मोमिनीन है। का सबसे बड़ा हदिया खुश अखलाकी है। आज अब कहने दीजिए मुझे चंद तलख बातें सख बातें, आज सबसे बद अखलाक जो दीनी मदारिस से होके आ जाते हैं, सर मुंडावे होंगे, दाढ़ियां इतनी इतनी होंगी, और अखलाक ऐसा होगा कि इंसान तौबा पे आ जाए कि मैं कभी दीनदार नहीं बनूंगा। ये दीन है जो रसूल खुदा देके गए इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, मैं मेरे हबीब आओ खुलुक अज़ीम के मालिक है। अल्लाह के रामी अखलाक बुनियादी चीज है। आज काफिर कुछ नहीं देखते, मोमिन का अखलाक देखते हैं। अच्छे अखलाक से पेश आइए। मैं सिर्फ वाक्य पेश करके इशारा करके आगे बढ़ना चाहता हूं। बतानिए किसी शहर में मैं अबा कबा में था, एक खातून बूढ़ी खातून आई, हाथ में असा था, कहा मैं हाथ मिलाना चाहती हूं। तो मैंने कहा भाई मैं हाथ नहीं मिला सकता, हमारे दीन में जायज नहीं है, अमूमन बुरा मना लेते हैं। मेरा तसव्वुर ये था कि अब ये तौहीन करेगी। कहा नहीं कोई बात नहीं, मैं सिर्फ इसलिए हाथ मिलाना चाहती थी कि मैं घुटने के ऑपरेशन के लिए अस्पताल में थी, वहां एक मुहज्जबा नौजवान लड़की आती थी जिसका बाप एडमिट था, जब भी उसके लिए कोई फल लाती थी मुझे भी जरूर देती थी। मैंने पूछा क्यों देती हो? कहा कि हमें आलिम दीन ने बताया हमसाय के हुकूक हैं। कब मेरे दिल में एहतराम पैदा हुआ कि जब भी मैं किसी मुसलमान आलिम दीन से मिलूंगी एहतराम जरूर करूंगी। अज़ीज़ाने गिरामी जब भी अच्छा अखलाक पेश करें फौरन कहें हमें आले मोहम्मद ने सिखाया। अज़ीज़ाने गिरामी अहले बैत फरमाते हैं अच्छे अखलाक से पेश आना, जहां जहां जाएं हर जगह पे कहें हम आले मोहम्मद के मानने वाले।
लोगों के अंदर एक इम्तियाज पैदा हो, मुमताज नजर आए आले मोहम्मद के मानने वाले, इतना इम्तियाज हो कि हर आदमी कहे जब मानने वाले ऐसे हैं तो अहले बैत कैसे होंगे। हर आदमी महरूम अपने आप को समझे कि अगर मेरे पास आले मोहम्मद की विला नहीं है, मोहब्बत नहीं है, तो कुछ भी नहीं है। हर आदमी अपने अंदर कमी महसूस करने लगे कि मेरे पास अहले बैत की कमी है। हर इंसान आले मोहम्मद की तरफ आने लगे। तवज्जो से सुनिए कि मौला के फरमान को पेश कर रहा हूं। यह नहजुल बलागा, मौला ने फरमाया कि अपनी औलाद को जब देखो परवान चल रहे हैं तो उनकी जिंदगी के पहले 21 साल पे तवज्जो रखना, पहले 7 साल, फिर 7 साल, फिर 7 साल। पहले 7 साल में उनसे खिदमत ना लेना, अपना सरदार समझना। अगले 7 साल में उनको आदत डालो इबादत की, काम की, अखलाक की, आदाब की, मजलिस की, अहले बैत की। का पहले 7 साल में कभी डांट डपट सख्ती नहीं, पहले 7 साल में कोई सख्ती ना करना। हां, अदब जरूर सिखाना, बेअदब ना बनने देना। क्या लेकिन अगले 7 साल में सख्ती करना, अगर बात ना माने कहा नहीं बेटा मारपीट, अगर निशान पड़ जाए तो उसका भी कफारा देना पड़ता है। औलाद को किसी को भी इतना जोर से नहीं मार सकते कि निशान बन जाए, अगर निशान बने तो उसका भी कफारा है। तो जाने के में का सख्ती रखना ताकि कभी भी उस रास्ते से ना हट जाए जो अहले बैत का रास्ता है। का 14 साल तक सख्ती, पहले 7 साल आका, दूसरे 7 साल खादिम, का तीसरे 7 साल दोस्त बना के रखना। 14 से 21 साल तक दोस्त का मशवरे लेना, दोस्त से मशवरा लिया जाता। का मौला बच्चे से मशवरा, का चाहे मानना मत लेकिन उसे आदत डालो, अकल इस्तेमाल करो। अज़ीज़ाने गिरामी, मौला फरमाते का इस अंदाज से 14 से 21 का जो वक्फा है, का मौला फरमाते 14 से 21 का दोस्त मान के मशवरा लेना, इस तरह से पेश आना कि जैसे अब ये जवान हो रहा है, दुनिया की जिम्मेदारियां इसके कांधे पे आने वाली हैं। जब अहमियत दोगे खुद ब खुद अहमियत का एहसास करेगा, जिम्मेदारी अपने कांधों पर महसूस करेगा। का मौला 21 के बाद आपने छोड़ दिया, जबकि औलाद को तो छोड़ा ही नहीं जा सकता। का मौला फरमाते हैं, क्या मैं नहीं कह रहा 21 के बाद छोड़ देना, का फिर औलाद को उसके हाल पे छोड़ दो, जो वो बन चुकी है बन चुकी। अब चाहे वो अपने आप को तुम्हारा आका समझे, खादिम समझे, दोस्त समझे, का इस 21 के बाद अब तुम्हारे हाथ में नहीं है, अब वो उनका हक है। का वो तुम्हारे हाथ से निकल चुके हैं, उसके बाद वो फैसला करेंगे कि वो तुम्हारे खादिम बनना चाहते हैं या नहीं। पता नहीं तवज्जो है या नहीं, अब तो तरबियत हो चुकी ना। वक्त नहीं ज्यादा, 5 से 10 मिनट की जहमत दूंगा अज़ीज़ाने गिरामी, उसके बाद फिर मैं साहब पे आ जाऊंगा। कौन है अहले बैत अलैहिस्सलाम, कि उन्होंने बच्चों की तरबियत के, जवानों की तरबियत के इतने पहलू बताए हैं कि अगर कोई उन तमाम पहलुओं पे अमल करे तो कभी भी मुआशरे के अंदर कोई बच्चा ऐसा नहीं होगा जिसके अंदर तरबियत का फुकदान हो। मौला ने इस अंदाज से तरबियत किया है, लेकिन अलबत्ता मौला खुद फरमाते हैं खबरदार मुझसे मुकाबला ना करना, कोई अली नहीं बन सकता। का कोई अली नहीं बन सकता, लेकिन याद रखो मेरा मानने वाला कैसा होगा, ये शरायत तो पूरी करो। अब जरा देखिए मौला ने जो उनके चाहने वाले हैं उन्होंने अपनी औलाद को कैसे अदब सिखाया। हज़रत आने गिरामी, बे इंतहा तारीम व अजमत अहले बैत अलैहिस्सलाम के, हत्ता मानने वालों की। अगर हम उनके गुलामों के भी गुलाम बन जाएं तो जिंदगी संवर जाएगी। मैं चंद नमूने पेश करना चाहता हूं, अगर सुनना पसंद करेंगे। कौन है, आए जरा चंद एक मिसालें। एक हैं जनाबे अबू जर गफारी,
सहाबी रसूल हैं और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। अल्लाह आपने फरमाया कि माज़ल्लतिल ग़बरा, ना आसमान ने साया किया ना जमीन ने उठाया, इतना सच्चा आदमी जितना कि अबू ज़र ग़फ़ारी हम अहले बैत के बाद सबसे सच्चे सहाबी। लेकिन कैसे तरबियत किया औलाद को? का बेटा कभी भी हक के ऊपर समझौता ना करना, हक पे समझौता ना करना। जनाब अबू ज़र उनका मिजाज था, जहां जाते थे ना मजमा देखते कहते थे कुछ लोग खड़े हैं। अब सच्चाई की आदत थी, हक गोई की आदत थी और हक के साथ थे क्योंकि हक अली के साथ था। पैगंबर कह गए थे ना जनाब अम्मार से, जनाब अबू ज़र से कि ऐ अम्मार, ऐ अबू ज़र, जहां पे तुम देखो कि एक वादी के अंदर, आखिरी जुमले फजाइल के सुन लीजिए उसके बाद फिर 10 मिनट की ज़हमत दे रहा हूं। कहा अबू ज़र, ऐ अम्मार, जहां तुम देखो मेरे सारे सहाबा एक वादी में जा रहे हैं और अली अकेले दूसरी वादी में जा रहे हैं, उस वादी में चले जाना जहां अकेले अली जा रहे हो, क्योंकि अल्लाह हक को उधर मोड़ता है जहां अली जाता। और जनाबे तो जन तदाने की रामी जनाबे अबू ज़र जहां थोड़ा सा भी मजमा देखते थे फौरन खड़े होकर कहते थे अय्युहन्नास, ए लोगो, मैं सहाबी रसूल अबू ज़र ग़फ़ारी हूं। अब सब लोग उस जमाने में, आज की तरह मीडिया नहीं था कि टीवी हो, अखबार हो, वेबसाइट्स हो, कि तस्वीरें आ जाएं, नाम आए वेबसाइट पे, नाम भी आ जाए तस्वीर भी आ जाए। लोगों ने नाम सुन रखा था, देखा किसी ने नहीं था। जैसे कहते थे ना अय्युहन्नास, ए लोगो, मैं सहाबी रसूल अबू ज़र ग़फ़ारी हूं, सबके जहनों में आता था अच्छा वो जो सबसे सच्चा। फौरन कहते थे मैंने खुद अपनी आंखों से देखा, कानों से सुना रसूल खुदा को कहते मैदान गदीर में कि मन कुंत मौला फहाला अली मौला। बस मुझे ज्यादा ज़हमत नहीं देनी है आपको, बात को मुकम्मल कर दिया मैंने। जनाबे अबू ज़र ग़फ़ारी अपनी औलाद को तरबियत कर रहे हैं, जिनके लिए पैगंबर ने कहा सबसे सच्चे हैं। कहा बेटा कभी भी हक का साथ ना छोड़ना, अगर हक का साथ छोड़ो और उस दौरान मौत आ जाए तो समझना हक से दूर मरे हो। हमेशा हक के साथ रहना। बेटा अगर ताकत ना हो हक का साथ देने की तो कभी बातिल के साथ ना मिलना। जनाबे बुजुर्ग के एक बेटे थे, नाम ज़र था, एक बेटी थी और जनाबे बुजुर्ग ने बेइंतहा सख्तियां बर्दाश्त की थी हक का साथ देने में। मुल्क बदर हुए, ठोकरे खाई, यहां तक कि उनका सारा सामान घर से निकाल के सड़क पे फेंक दिया गया। कहा ऐ बुजुर्ग मदीना खाली कर दीजिए, आप यहां नहीं रह सकते। जब जाने लगे तो नहजुल बलागा में खुतबा है जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम का जनाबे अबू ज़र से। कहा ऐ अबू ज़र, पाबंदी थी कि कोई मिलने नहीं जा सकता जनाब अबू ज़र से, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम, जनाब इमाम हसन हुसैन के साथ, जनाब अब्दुल्लाह इब्न जाफर तैयार और जनाब अकील, इन चारों के साथ मिलने आए। जैसे जनाब अबू ज़र ने देखा ना कि मौला आ रहे हैं तो देखते ही ज़ारो कतार रोने लगे। इतना रोए कि मौला ने सीने से लगा के प्यार किया। कहा अबू ज़र अपना दिल छोटा मत करो, अन करीब तुम रसूल खुदा की बारगाह में पहुंच जाओगे। पैगंबर इस्लाम तुम्हें अपने पास रखेंगे क्योंकि तुमने हक की खातिर कयाम किया है। जो कुछ भी तुम्हारे मसायब आए ना ये हक की खातिर थे। तो जनाब अबू ज़र ने एक जुमला कहा, कहा मौला ये जितने मसायब आ जाएं मुझे इन मसायब का कोई रंज नहीं है, कोई दुख नहीं, सिर्फ दुख है तो एक बात का, अब मैं आपको देखने से महरूम रहूंगा।
कितने आशिक थे। कहा मैं आपसे दूर हो रहा हूं, मुझे आपकी जुदाई का गम है, मुझे इन मसाइब का कोई गम नहीं है। मौलाना ने कहा अबू ज़र अनकरीब तुम पैगंबर इस्लाम की बारगाह में चले जाओगे, अबू ज़र तुम तन्हा रह जाओगे, मसाइब अभी बहुत आने वाले हैं, आइंदा के दिन तुम्हारे बहुत ज्यादा मसाइब हो जाएंगे। जनाब खत्मी मर्तबत ने कहा था अबू ज़र तुम बिल्कुल तने तन्हा रह जाओगे, जब तन्हा रह जाओगे ना तुम्हारा इंतकाल हो जाएगा। अबू ज़र परेशान ना होना, बेहतरीन मोमिनीन तुम्हारा गुस्लो कफन करेंगे, कूफे के बेहतरीन मोमिनीन। तो जनाब अबू ज़र को यकीन था, रोते हुए चले रब्जा की जानिब। जब पहुंचे रब्जा, देखें तरबियत कैसी औलाद की, कितनी सख्त होती है, मौला के जुमलों पर गौर कीजिएगा। लेके गए, अब जनाब अबू ज़र ने एक बेटा था, नाम ज़र था, जिसकी वजह से अबू ज़र कहलाते थे। अपना नाम था जुंदब, जुंदब इब्ने जुनादा जनाब अबू ज़र का नाम। जब आए ना तो खेती बाड़ी दोबारा करने लगे। बेटे ने कहा बाबा जवान बेटे के होते हुए बूढ़ा बाप दोबारा खिदमत करे, मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं करती। बाबा मुझे काम कर लेने दीजिए। रब्जा में पानी की किल्लत थी, एक एक करके सारे जानवर मरने लगे। जब ऊंट और घोड़े सब मर गए ना, तो बेटा बड़ी मुसीबतों से हल चलाता था। आहिस्ता आहिस्ता ज्यादा मेहनत करके गर्मी में बेटा बीमार होने लगा, इतना बीमार हुआ कि जवान बेटा मर गया। देखें जवान बेटे के गम को बर्दाश्त करने के लिए किसी ज़ैनब कुबरा का कलेजा चाहिए। जनाबे अबू ज़र और उनकी ज़ौजा बर्दाश्त नहीं कर सके, तो अब जनाबे अबू ज़र ने अपने बेटे को दफनाया। और जो जुमला मैं पेश करना चाहता हूं, जिसकी वजह से मैंने वाक्य सुनाया, आए आने के बाद कब्र पे बैठे, आज मसाइल मुख्तसर रखूंगा। कब्र पे बैठने के बाद जुमला कहा, कहा ज़र जाने के दिन मेरे थे तुम चले गए, अब आखिर बाप है, दिल तो फट रहा था, रो रहे थे। कहा बेटा एक जुमला कहूंगा, तुम चले तो गए हो लेकिन अनकरीब मैं भी तुम्हारे पास आने वाला हूं। वो बाप जिसे पहले जाना चाहिए था, मौत किसी चीज को नहीं मानती, चले गए। अब उस वक्त एक जुमला कहा, कहा परवरदिगारा, हाथों को बुलंद करके कहा परवरदिगारा, इसने कुछ तेरे हुकूक अदा करने थे, कुछ मेरे हुकूक अदा करने थे। परवरदिगारा इसने मेरे हुकूक अदा करने में कोताही की होगी, तेरे हुकूक अदा करने में भी कोताही की होगी, लेकिन परवरदिगारा मैं मखलूक हूं तो खालिक है, मैंने मखलूक होते हुए अपने सारे हक माफ कर दिए। तू खालिक है परवरदिगारा, तू भी अपने सारे हक माफ कर दे। मौला फरमाते हैं कि जनाबे अबू ज़र के इस एक जुमले की वजह से परवरदिगार ने उनके बेटे की मगफरत कर दी। कहा अबू ज़र के बेटे का कोई हिसाब किताब ना करना, बाप ने इतना बड़ा जुमला कहा, कहा मैं मखलूक होते हुए सारे हक माफ कर रहा हूं, परवरदिगारा तू खालिक है, तू भी अपने हक माफ कर दे। आए भाई, अब जनाबे अबू ज़र की जो ज़ौजा थी ना, वो बर्दाश्त नहीं कर सकी, वो सुबह शाम कब्र पे बैठी रोती रहती थी। कहते थे ज़र बेटा तेरी मां का तेरे बगैर गुजारा नहीं है, मां के लिए बड़ा मुश्किल होता है, खुदा किसी मां को औलाद की आजमाइश ना दे, औलाद की आजमाइश बहुत सख्त होती है। अब जनाबे अबू ज़र की ज़ौजा मुसलसल रोती रहती थी, यहां तक कि चंद हफ्ते या चंद महीने गुजरे थे कि रोते रोते जनाबे अबू ज़र की जो ज़ौजा थी वो इंतकाल कर गई। जब उनका इंतकाल हो गया ना, तो जनाबे अबू ज़र गफ्फारी ने अपनी ज़ौजा को भी दफना दिया। बेटी बहुत छोटी थी, उसे पूरी तरह से मसाइब का इदराक नहीं था, लेकिन मां को याद करके बहुत रोती थी। अब आहिस्ता आहिस्ता जनाबे अबू ज़र बीमार होने लगे। जब बेटी ने देखा ना कि बाबा में ताकत नहीं रही, कहा बाबा आपकी अब सेहत नहीं रही। कहा बेटी आओ मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें कहीं पहुंचा देता हूं, जब कोई काफला गुजर रहा हो ना तो काफले से कहना मुझे मदीने में अली इब्ने अबी तालिब के पास पहुंचा दे। कहा जिस यतीम का कोई नहीं ना होता, कहा जिसका कोई ना हो, जो लावारिस हो मेरे मौला उसके वारिस है, कोई यतीम अपने आप को लावारिस ना समझे। कहा बेटी बस ये कहना कि जो भी तुम्हें काफिले में मिलेगा मुझे अली के पास पहुंचा दो, मेरे मौला तुम्हारी कफालत करेंगे, मेरे मौला तुम्हें पालेंगे। कहा अच्छा बाबा। उंगली पकड़ के बेटी चलने लगी। जनाबे अबू ज़र कुछ दूर ही चले थे, बस्ती के करीब अभी आखिर तक नहीं पहुंचे थे कि एक मरतबा चलते चलते जमीन पर गिर गए।
बीमार थे, जवान बेटे का गम था। जैसी जमीन पे गिरे ना, तो बेटी ने कहा, बाबा थोड़ी सी हिम्मत कीजिए, मुझे जहां से काफिले गुजरते हैं वहां तक पहुंचा दें। जनाबे अबू ज़र ने कहा, बेटी अब मेरी टांगों में दम नहीं रहा, मुझसे चला नहीं जा रहा। लेकिन बेटी परेशान होने की बात नहीं है, बेटी बस वहां तक चली जाना जहां से काफिले गुजरते हैं। जब कोई काफिला आ रहा होगा ना, तो काफिले के रोके सिर्फ इतना बता देना, ए काफिले वालों, यहां करीब में सहाबी रसूल का जनाजा पड़ा। अजरकुम अल्लाह, पहुंच गए बहुत से लोग। काफिले वालों से कहना, करीब में सहाबी रसूल का जनाजा पड़ा, बेगोर बे कफन है, किसी ने गुस्लो कफन नहीं दिया, किसी ने दफनाया नहीं है, सहाबी रसूल का जनाजा पड़ा। कहा, बेटी खुद ब खुद लोग आएंगे, मुझे दफना देंगे। कहा, अच्छा बाबा जान। हां, अभी बेटी रो ही रही थी कि जनाबे अबू ज़र का दम निकल गया। जब आंखें बंद हुई ना, तो बेटी थी आखिर। छठे इमाम फरमाते हैं कि बाप के जनाजे की जीनत बेटी होती है। अजरकुम अल्लाह। का बाप के जनाजे की जीनत बेटी होती है। छठे इमाम फरमाते हैं कि जब जनाबे इब्राहिम का इंतकाल हो रहा था ना, तो खलीलुल्लाह थे, जनाबे जिब्राइल नाजिल हुए, कहा, ए इब्राहिम, अल्लाह ने जितना आपको दिया किसी नबी को नहीं दिया अब तक, कोई आखिरी हसरत? का बस एक हसरत रह गई, अल्लाह ने बेटे दिए बेटी नहीं दी। कहा, क्यों? कहा, बाप के जनाजे की जीनत बेटी होती है। जब वो बैन करती है ना, हाय में यतीम हो गए, हाय मेरा बाबा मारा गया, का उसे देख देख के सब रोते हैं। का परवरदिगारा, काश तूने मुझे बेटी दी होती। अब जनाबे अबू ज़र की बेटी रो रही थी, जब ज्यादा रोई ना, तो फिर खुद ही बेटी को एहसास हुआ, मेरे बाबा धूप में लाशा पड़ा। अजरकुम अल्लाह। तो बच्ची ने क्या किया, एक रुमाल लिया, अपने बाबा के चेहरे पे डाल दिया, कहीं चेहरा धूप में ना रहे। अजरकुम अल्लाह। बस वे बच्ची ने चेहरे पे रुमाल रखा, उठी, रोती हुई आगे बढ़ने लगी, कहा, जहां से काफिले गुजरते हैं वहां तक चली जाऊं। बेची बच्ची थी, जमीन पे बैठ के रोने लगी, खाक पे बच्ची रो रही थी। इतने में देखा काफिला आ रहा, बच्ची उठी खड़ी हो गई, कहा, काफिले वालों रुक जाओ, काफिले वालों, यहां करीब में सहाबी रसूल का जनाजा पड़ा, कोई दफनाने वाला नहीं है, मैं उसकी यतीम बेटी हूं। काफिले वाले उतरे, कौन कौन था काफिले में? हजरत मालिक के अश्तर थे, अब्दुल्ला इब्ने मसूद थे, बड़े बड़े सहाबा रसूल थे, अमीर उमरीन के साहब थे, सारे उतरे, सब के सब रोने लगे, कोई सर पीट रहा था, अरे सहाबी रसूल का जनाजा धूप में पड़ा। मेरी आवाज साथ नहीं दे रही, मैं जुमले पेश करूं। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। जनाबे मालिक के अश्तर रोने लगे, करे सहाबी रसूल का बेगोरो कफन लाशा पड़ा। सब रोने लगे, सब में आपस में लड़ाई होने लगी, कहा मैं गुसल दूंगा, दूसरे ने कहा नहीं मुझे गुसल देने दो, कोई कहता था मुझे कफन देने दो, ये सहाबी रसूल है। मैं हाथ जोड़ के एक जुमले को कहूंगा, इस बच्ची को हटा दे, एक चार बरस की बच्ची कर्बला के रास्ते में बैठी रो रो के कह रही है, ओ मुसलमानों, सहाबी रसूल का नहीं, नवासा रसूल का लाशा पड़ो। एक चार बरस की बच्ची बार बार रो के कहती है, मुसलमानों, ये तुम्हारे नबी का नवासा है, ये फातिमा का लाल है, मेरी दादी ने चक्कियां पीस के पाला था। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। मैं मुझे यहां पे ज्यादा तफसील से मसायब नहीं पढ़ने, मैं चंद असहाब के मसायब पेश करना चाहता हूं, सिर्फ इशारा देके खत्म कर दूंगा, पांच मिनट की जहमत दे रहा हूं, मेरे साथ रहिएगा। अज़ीज़ाने गिरामी, कौन है जनाबे इमाम हुसैन? जब एक एक करके सहाबा कह रहे थे ना, साहब आ रहे थे, मौला इजाजत दीजिए आप पे कुर्बान हो जाए, तो उनमें कुछ असहाब बड़े बूढ़े थे, जनाबे हबीब, जनाबे मुस्लिम इब्ने औसजा, जनाबे सईद, जनाबे सईद 97 बरस के थे। जब मौला के पास आए ना, मौला मैं आप पे कुर्बान होना चाहता हूं,
मौला ने एक निगाह डाली, देखा कमर टूटी हुई है, भवे बड़ी हुई है, दोनों हाथ कमर पे हैं। मौला ने कहा सईद आप बहुत बुजुर्ग हैं, मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं करती कि ये मलून आपको इस तरह से कत्ल करें। एक मरतबा दोनों हाथ रख के जनाब सईद ने कमर को सीधा किया, कहा मौला मुझे महरूम ना रखिएगा, मैं कूफा से आया हूं आप पे कुर्बान होने, मैं आपके नाना के सामने सुरखरू होना चाहता हूं। कहा मौला मुझे इजाजत दे। एक मरतबा उन्होंने पट्टी बांधी, अपनी भवों को सीधा किया, कमर पे पटका बांधा, दोनों हाथ कमर पे रखे, कहा मौला अब मैं बूढ़ा नहीं रहा, मेरी कमर टूटी हुई नहीं है, देखिए मेरी कमर सीधी है। मौला की आंखों में आंसू आए, कहा सईद अभी जब मैं नमाज शुरू करूंगा ना मेरे सामने खड़े हो जाना, कोई तीर ना आने देना। जनाबे सईद ने मेरे देखिएगा, जनाबे सईद ने दोनों हाथ कमर पे रखे, कमर सीधी करके खड़े हो गए। एक मरतबा तीर आया, जनाबे सईद के सीने में लगा, बूढ़े थे, बुजुर्ग थे, कमजोर थे, प्यासे थे, लब कांपने लगे, निगाहों को बुलंद किया, कब परवरदिगारा तेरे हुसैन की नमाज मुकम्मल हो जाए मैं तब तक ना गिरूं। एक मरतबा दूसरा तीर लगा उनके सीने में, तीर लगते रहे, उनके लब कांपते रहे, यहां तक क्या आवाज आई, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जैसे ही मैं हुसैन की नमाज मुकम्मल हुई ना जनाबे सईद गिर गए, जैसे ही गिरे जनाबे सईद शहदा आगे बढ़े, दोनों हाथ उनकी पुश्त पे रखे, बड़े आराम से उन्हें जमीन पे लेके आए। एक मर्तबा कांपते हुए लबों से जनाबे सईद ने एक सवाल किया, कब मौला आप मुझसे राजी हैं? जनाबे सईद शहदा ने कहा सईद मैं राजी, मेरी फातिमा मेरी मां फातिमा राजी, मेरे बाबा अली मुर्तजा राजी, मेरे जद रसूल खुदा राजी। अजरकुमल्लाह बस मैंने तमाम कर दिया, बस भी आखिर जुमले सुन लीजिए, मैं दुआ करवाऊंगा, दो जुमले कह दूंगा, मैंने मुकम्मल कर दिया। अजदाने की रामी जब जनाबे मुस्लिम इब्ने औसजा गिरे ना, वो भी 90 बरस के थे, तो जनाबे हबीब बड़ी तेजी से आए, कहा मुस्लिम अगर मुझे ये यकीन होता ना कि मैं आपके बाद बहुत देर तक जिंदा रहूंगा तो मैं कहता मुस्लिम कोई आखिरी वसीयत हो तो कर दीजिए, लेकिन मुस्लिम मैं भी अनकरीब आने वाला हूं इसलिए कोई वसीयत नहीं करूंगा। जनाबे मुस्लिम ने कहा एक वसीयत फिर भी मैं करूंगा। जनाबे हबीब ने कहा क्या वसीयत है? जनाबे मुस्लिम ने फौरन इमाम हुसैन की तरफ इशारा किया, कहा उसी का भी हाजा हबीब जहरा के बेटे को तनहा ना छोड़ना, हमारा मौला बड़ा मजलूम है, बड़ा गरीब है। अला लानतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन वसयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्यमुन क़ल्बी यनक़लिबून। बस भी हाथों को बुलंद करेंगे, मुख्तसर से दुआ करवाऊंगा, अगली शबों में बड़े मुफस्सल हैं मसाइब, मैंने आज कम पे इक्तफा किया है, हाथ बुलंद हो, एक वास्ता दूंगा सिर्फ एक वास्ता, जो जो हाजत होगी मेरा वादा है अगर आंख में आंसू हुआ रद्द नहीं होगी। हाथों को बुलंद कीजिएगा, जरा एक मर्तबा मेरे साथ कुछ देर के लिए कूफा चलिए, वहां पे जनाबे मुस्लिम को दारुल इमारा की छत पे हाथ बांध दिए गए, घुटनों पे रखा गया, जल्लाद के हाथ में तलवार है, तलवार चलने वाली है, वहां जनाबे सैयदु शहदा इस्तराब में आए। जनाबे अब्बास ने देखा, कहा मौला क्या बात है, कभी इस तरह तड़पते नहीं देखा, कहा अब्बास जरा मेरी दो उंगलियों के दरमियान में देखो। देखा जनाबे अब्बास ने कहा मौला बड़ा ही कोई मजलूम है, दोनों घुटने जमीन पे हैं, सर सामने है, जल्लाद के हाथ में तलवार है। कहा अब्बास जरा गौर से देखो। जनाबे अब्बास ने देखा, कहा मौला ये मेरा भाई मुस्लिम है,
मौला जैसे आपने दिखाया ना मौजूदे से मुझे पहुंचा दे, मेरा भाई मुस्लिम अकेला है। बस भाई हाथों को बुलंद कीजिएगा, वास्ता दूंगा। एक सवाल किया जनाब अब्बास ने, कहा मौला ये दारुल इमारा के छत पे जहां जनाब मुस्लिम है वहां पे जमीन पे एक बीबी बुरके का दामन फैलाए बैठी है, मौला ये बीबी कौन है? कहा अब्बास ये मेरी मां जहरा। आज रोक मौला, मैं वास्ता देना चाहता हूं, एक यतीम बच्ची का वास्ता। अगर हाथों को बुलंद रखिएगा, परवरदिगारा जनाबे सैयद शहदा ने कहा अब्बास खैमे लगा दो, जरा मेरी बहनों को बुलाओ। जनाबे मुस्लिम की शहादत की खबर आई, जनाबे इमाम हुसैन ने जनाबे जैनब को बुलाया, कहा बहन जैनब जरा मेरी बहन रुकैया को बुला दो। जनाबे जैनब समझ गई कि जनाबे सैयद शहदा की आंखों में आंसू हैं, बहुत बुरी खबर आई है। जनाबे जैनब तड़पती हुई गई, कहा रुकैया भैया हुसैन ने बुलाया। जनाबे रुकैया ने अपनी बेटी को उंगली पकड़ के बाज ने नाम आतिका लिखा, कहा बेटी मामू ने बुलाया चलो मेरे साथ। जनाबे आतिका ने उंगली पकड़ी, जैसी बारगाह में आई ना जनाबे सैयद शहदा ने सर पे हाथ रखा। जनाबे मुस्लिम की यतीम बेटी मौला की भांजी जब सर पे हाथ रखा ना, बच्ची ने तड़प के मौला की तरफ देखा। हाशमी बच्ची थी समझ गई, कहा मामू जान मेरे बाबा खैरियत से? मौला ने कहा बेटी यतीमी का एहसास ना करना, मामू तुम्हारे सर पे है। मैं जो वास्ता देना चाह रहा हूं, कहा बहन जैनब मुझे मेरी संदूकची ला दें। जनाबे जैनब संदूकची लेके आए, मौला ने दो बालियां निकाली। अब मुझे मां बहनों की आवाज आ रही है, बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। मौला ने बालियां निकाली, रिवायत के अल्फाज है मौला ने अपने हाथों से जनाबे मुस्लिम की यतीम बच्ची के कानों में दो बालियां पहनाई। करीब में चार बरस की बच्ची खड़ी देख रही थी, बच्ची समझ गई जब कोई बच्ची यतीम होती है उसे नई बालियां पहनाई जाती है, सर पर शफकत का हाथ रखा जाता। जब शामे गरीब आई बच्ची की बालियां नुची, आवाज़ी बाबा।